Very good morning to all of you students. So we are discussing 5-year plans under the topic Indian economy from 1950 to 1990. So whenever we start the topic Indian economy, or we have to study the Indian economy from 1950 onwards, so it always makes sense that we should start with the 5-year plans, because our planners, when we got independence, our planners seeked to develop our devastated economy or reconstruct our devastated economy with the help of 5-year plans. So the 5-year plans which we made to make these 5-year plans, Indian Planning Commission, a body, was responsible. Then National Development Council was also constituted in the year 1952 to study and give a final shape to the 5-year plans. So far we have covered 12 5-year plans, but now the Planning Commission has been reconstituted into Niti Aayog. No longer do we have 5-year plans. 12th 5-year plan was our last 5-year plan, which was from the year 2012 to 2017. Okay? So yesterday we discussed about the common goals of planning, which were number one, increase in GDP growth rate. So as I'm just refreshing a little bit, क्योंकि आज हमने सिर्फ achievements करनी है, तो we have a lot of time to revise the previous topic as well. Common goals of planning, ठीक है, यहाँ जिसको हम objectives of planning भी, long term objectives of planning भी कह देते हैं. So पहला objective बेटे increase in GDP growth rate. So whenever we say GDP, it means level of output. So we wanted to increase the level of output, because you have so far learned that output is synonymous with income. The increase in output implies increase in income of the country, and that is what we were aiming at. There was poverty in India. We wanted to increase the income of the people. For that, level of output needed to be increased. So बेटे GDP कैसे बढ़ सकती है? GDP यानी output. Output कैसे बढ़ सकता है? Output दो तरीके से बढ़ सकता है. One, by increasing input. Second, by improving productivity. यानी उस input को आप इस तरह से use करो that less output, less input leads to more output. ठीक है? So our planners focused on increasing the resource base of the country as well as on improving the productivity by focusing on innovative technology. Second, we aimed at equitable distribution of income or equity. Equity implies growth with justice. So beta, increase in national income or GDP growth rate is useless. It does not benefit whole lot of people. अगर GDP बढ़ रही है और उसका benefit सिर्फ एक selected group of people को हो रहा है, then it is useless. So that's why we focused on equitable distribution of income, which means that the benefits of the growth should accrue to a larger section of the society. ठीक है, तो इसके लिए भी हमारे planners ने stress किया कि कंट्री का हर सिटीजन जो है, he should be able to fulfill basic needs, food, clothing, shelter, education, healthcare. बेटे, gone are the days when only food, clothing and shelter used to be, you know, our basic necessities. Education and health are also the basic necessities of every citizen. So our planners focused on fulfilling the basic needs of the citizens of the country. Another objective could be better self-reliance. Self-reliance means non-dependence on the rest of the world for our needs. हमें food grains के लिए या किसी भी financial resources के लिए
दूसरी कंट्रीज के ऊपर डिपेंड ना करना पड़े, ऐसी स्टेट को सेल्फ रिलायंस कहा जाता है। सो फर्स्ट 7 5-year प्लान्स तक हमने सेल्फ रिलायंस के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि हमारी कंट्री जो है वो दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट हो गए और उनके पॉलिटिकल प्रेशर में आकर फिर से अपनी सोवरेनिटी, अपनी इंडिपेंडेंस, अपनी फ्रीडम गवा दे। ठीक है, सो वी फोकस्ड ऑन सेल्फ रिलायंस। फॉर दैट वी ऑल्सो अडॉप्टेड द पॉलिसी ऑफ इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन। इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन मीन्स वो गुड्स जो हम फॉरेन कंट्री से इम्पोर्ट करते हैं उनको अपनी ही कंट्री में प्रोड्यूस किया जाए। Then full employment was the another objective. Full employment means that every resource should be fully employed. ठीक है, so that again the benefit of growth could reach larger section of the people. Then last would be modernization. Our planners focused on the modernization of agricultural sector, modernization of industrial sector. It not only implied modernization in all these sectors, our planners also focused on the modernization on social outlook front. ठीक है, तो जिस तरह से हमारी कंट्री की सिचुएशन थी आप सबको मालूम है, जेंडर बायस, डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, वॉज देयर। सो वुमेन एम्पावरमेंट वॉज यू नो नॉट एट ऑल इन द सीन, सो वी फोकस्ड ऑन वुमेन एम्पावरमेंट। सो टूडे यू कैन सी द डिफरेंस, टुडे वुमेन इज देयर वर्किंग इन ऑल द फील्ड्स। कोई भी फील्ड है, कोई भी फील्ड ऐसी नहीं है बेटे जहाँ पर वुमेन काम नहीं कर रही। सो दिस इज वॉट वी मीन बाय वुमेन एम्पावरमेंट एंड दिस वॉज अवर वन ऑफ द गोल्स ऑफ प्लानिंग। सो नाउ कीपिंग दीज गोल्स इन माइंड, लेट अस सी वॉट वी हैव बीन एबल टू अचीव। एज आई टोल्ड यू के 1951 में हमारा फर्स्ट 5-year प्लान स्टार्ट हुआ, 2017 तक ये चला। ठीक है, तो अगर बेटे आप देखो तो 67 ईयर्स ऑफ प्लानिंग में हमने क्या क्या अचीव किया, मोर देन 6 डिकेड्स ऑफ प्लानिंग। तो ऑफकोर्स हमारी प्लानिंग में हमें यू नो इट वॉज नॉट ए टोटल फ्लॉप। आप बोलो कि हमने ख़त्म कर दी प्लानिंग, इसीलिए ख़त्म की होगी, इसीलिए बंद कर दी होगी कि हमें लगा कि ये फ्रूटफुल नहीं है, तो बेटे ऐसा नहीं था। देयर वर सर्टन फेलियर्स ऑफ अवर प्लानिंग बट देयर नो लेस वर दी अचीवमेंट्स। ठीक है, सो वी विल बी फोकसिंग ऑन द पॉजिटिव आस्पेक्ट दैट इज अचीवमेंट्स ऑफ 5-year प्लान्स। तो बेटे 1990 तक ही, क्योंकि हमने पीरियड तक स्टडी करना है, तो 1990 तक हमारी क्या अचीवमेंट्स रही। पहली अचीवमेंट, एज आई हैव मेंशन्ड हियर, इंक्रीज इन नेशनल इनकम। बेटे आपने पढ़ा ही है कि जब ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडेंस आवर इकोनॉमी वाज इन द स्टेट ऑफ स्टेग्नेशन, नेशनल इनकम वुड इंक्रीज at the rate of 0.5% per annum, which is very very less. But agar hum dekhe bete, by the end of 7th 5-year plan mein hamara jo annual rate of increase tha national income ka, it was 5.8% per annum, right? Hamari jo इकोनॉमी 0.5% पर एनम पर ग्रो कर रही थी, वो प्लान्स 5-year प्लान्स अडॉप्ट करने के बाद उसका जो एवरेज इंक्रीज था दैट वाज 7th 5-year plan इट वाज 5.8% पर एनम। सो दैट्स एन अचीवमेंट इन इटसेल्फ कि हमारी कंट्री की नेशनल इनकम जो थी दैट स्टार्टेड इंक्रीजिंग। क्लियर बेटे? नाउ सेकंड, agricultural development. So beta, in the field of agriculture our plans, they have contributed to agricultural development in lots of different ways. Kya kya achieve kiya humne? Number one beta, there has been substantial increase in the area of cultivation. Theek hai, prior to independence hamara jo area tha wo
दैट वॉज फिट फॉर कल्टिवेशन. पूरे जो लैंड है हमारा इंडिया का, आपको मालूम है फर्टाइल सॉइल है हमारी, वो एक रिसोर्स है हमारा. फर्टिलिटी ऑफ सॉइल इज वन सोर्स विच हैज बीन गिवन टू अस बाय द नेचर. ठीक है, लेकिन होल लॉट ऑफ द एरिया वॉज नॉट ब्रॉट अंडर कल्टिवेशन. सो ड्यूरिंग फाइव ईयर प्लान्स, क्योंकि हमारा फोकस था रिसोर्स बेस को बढ़ाना, तो लैंड भी हमारा एक रिसोर्स है. तो हमने लैंड अंडर कल्टिवेशन, एरिया अंडर कल्टिवेशन ड्यूरिंग फाइव ईयर प्लान्स को इंक्रीज किया. देन बेटे वी अडॉप्टेड न्यू एग्रीकल्चरल स्ट्रेटजी बाय द नेम ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन. ठीक है, 1960s में हमने न्यू एग्रीकल्चरल स्ट्रेटजी अडॉप्ट की, जिसको हम ग्रीन रेवोल्यूशन भी कहते हैं. इसमें बेटे हमने, हमारे साइंटिस्ट ने HYV सीड्स, हाई यील्डिंग वैरायटी ऑफ सीड्स डेवलप किए, केमिकल फर्टिलाइजर्स, ठीक है, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, इन सबका इस्तेमाल करके देयर वाज स्पर्ट इन आवर एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी. हमारी जो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई. एंड वी बिकेम एक्सपोर्टर ऑफ फूड ग्रेन फ्रॉम द इम्पोर्टर ऑफ फूड ग्रेन्स. Prior to that, we were importing food grains, right? Now we were exporting food grains. हम exporter बन गए बेटे food grain के. ठीक है, तो ये भी एक achievement थी in itself. So हमने काफ़ी land reforms introduce किए, जिसके कारण हमारे जो farmers थे उनकी condition भी improve हुई. We abolished जमींदारी system. We have read about zamindari system, how it was started by the Britishers, what was their motive behind the starting of the zamindari system, and what change did it bring in our agricultural state. It reduced our farmer to the state of landless tiller. ठीक है, so जिस कारण से हमारी agricultural development रुक गई थी, so our planners, they focused on certain land reforms. Un land reform mein ek important land reform abolition of zamindari system tha, jiske karan hamare agricultural sector mein bahut zyada development aaya. Theek hai, so this was what agricultural development was all about. Teen points humne isme mainly kiye bete. Ek area under cultivation improve hua, dusra new agricultural strategy aayi और इंडिया सेल्फ सफिशिएंट हो गई फूड ग्रेन प्रोडक्शन में. तीसरा, हमारी प्रोडक्शन एज वेल एज प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा राइज करी. गॉट इट? नाउ लेट अस स्टडी अबाउट द इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट व्हिच टुक प्लेस. बेटे हमारी इंडियन इंडस्ट्री, आपने पढ़ा है कि जब ब्रिटिशर्स छोड़ के गए तो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को डिस्ट्रॉय कर गए थे, और कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री मॉडर्न इंडस्ट्री नाम की ही थी. ठीक है, उसमें कोई भी यू नो देयर वाज नो मॉडर्न इंडस्ट्री एक्सेप्ट फॉर अ फ्यू बेसिक इंडस्ट्रीज लाइक आयरन एंड स्टील, कॉटन एंड जूट इंडस्ट्रीज. के अलावा कोई और इंडस्ट्री इंडिया में सेटअप नहीं हुई थी. लेकिन आज हम देखें तो बेटे इंडिया टॉप 10 इंडस्ट्रियल इकोनॉमीज ऑफ द वर्ल्ड में से एक है. ठीक है, ना सिर्फ हमारी इंडस्ट्री ग्रो की, ऑल्सो डाइवर्सिफाइड. ठीक है, सनराइज इंडस्ट्री नाम की एक इंडस्ट्री होती है. सनराइज इंडस्ट्री किसको बोलते हैं बेटे? सनराइज इंडस्ट्री कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स की इंडस्ट्री, वो भी इंडिया में बहुत ज्यादा राइज करी ड्यूरिंग अवर प्लान पीरियड. सो ओवरऑल 6% पर एनम इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुई हमारी कंट्री में. ठीक है, यानी ऑन एन एवरेज एवरी ईयर इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंक्रीज्ड बाय 6%. सो इंडियन इंडस्ट्री में अगर हम कंज्यूमर गुड्स इंडस्ट्री की बात करें तो कंज्यूमर गुड्स इंडस्ट्री आज सेल्फ सफिशिएंट हो चुकी है, और कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज भी बहुत ज़्यादा विद द हेल्प ऑफ पब्लिक सेक्टर कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री ने भी बहुत ज़्यादा डेवलप किया है. So today we are one of the top 10 industrial economies of the world. इससे ज़्यादा हम क्या कह सकते हैं अपनी डेवलपमेंट के बारे में. ठीक है, जब हमने आप लेटर से जब आप 6th 7th में थे तो आप लास्ट, अगर अब जब हम
डिसेंडिंग ऑर्डर में मार्क्स लिखते थे तो इसमें से एक बच्चे का नाम एंड में आता था, ठीक है, और आज जब वो टेंथ में हो गया है तो वो टॉप 10 स्टूडेंट्स में आ रहा है. सो व्हाट एल्स वी कैन से अबाउट हिज ग्रोथ, सेम इज द केस विद इंडियन इंडस्ट्रीज. गॉट इट बेटे? Then there was development of infrastructure as well. Infrastructure, let me remind you, refer to all the basic facilities which are essential for the economic as well as social development of our country. So we studied that though Britishers, they made certain strides in the development of infrastructure like railway, road, port, कम्युनिकेशन सेक्टर, पोस्ट एंड टेलीग्राफ, बट मेन जो बेटे डेवलपमेंट थी इंफ्रास्ट्रक्चर में वो इंडिपेंडेंस के बाद स्टार्ट हुई. मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, इरीगेशन फैसिलिटीज, इसके बारे में ब्रिटिशर्स ने कुछ नहीं किया था. पावर जनरेशन कैपेसिटी, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस फैसिलिटीज, दीज आर बेटे की एलिमेंट्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. सो 1950 से लेके 1990 तक हमारा इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है और इंडियन रेलवे जो है बेटे दैट इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट नेटवर्क इन द कंट्री, जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज. इंडिया का रेलवे नेटवर्क जो है वो बहुत ही ज़्यादा वाइड है. इवन दो इट वॉज स्टार्टेड बाई द ब्रिटिशर्स बट इट स्प्रेड टू ऑल द स्टेट्स ऑफ द कंट्री आफ्टरवर्ड्स ओनली. और आज ये लार्जेस्ट नेटवर्क है जो कि पूरी कंट्री में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को क्रिएट कर रहा है. सो बेटे सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के जो की एलिमेंट्स होते हैं वो जनरली होते हैं एडुकेशन एंड हेल्थ. सो यू कैन सी दैट एडुकेशन एंड हेल्थ सेक्टर इन इंडिया हैज डेवलप्ड अ लॉट. आज आप देखो गवर्नमेंट स्कूल्स जो हैं वो घर घर में हैं, हर विलेज में हैं. आप अपने बच्चों, अगर आप प्राइवेट स्कूल अफोर्ड नहीं कर सकते, आप अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल्स में विदाउट यू नो फीस और वेरी नॉमिनल फीस इज चार्ज फ्रॉम द स्टूडेंट्स. सो लिटरेसी को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ने, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट स्कूल, आप हमारे माइंड में ऐसा है आजकल कि गवर्नमेंट स्कूल में टीचर्स कुछ नहीं पढ़ाते. बेटे गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स भी हमारे जितने ही क्वालिफाइड होते हैं, ठीक है, तो और उनको भी गवर्नमेंट अच्छी सैलरी देती है. तो अगर आप गवर्नमेंट स्कूल की बात करें, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ने वहाँ पर कुछ लैगिंग रखा है. कोई भी बच्चा गवर्नमेंट स्कूल से एडुकेशन हासिल कर सकता है. और इसी तरह हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में भी इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट दिखाई है. सो सम ऑफ यू मस्ट बी वंडरिंग के भाई पेंडेमिक के टाइम पे तो हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इतना वीक था. बेटे कोई भी कंट्री इतनी सेल्फ सफिशिएंट नहीं होती है कि एक ही टाइम पे इतने लोगों को ट्रीट कर सके उसका, ठीक है, इतनी फैसिलिटीज केटर कर सके, इतने लोगों को केटर कर सके बी इट एनी डेवलप्ड कंट्री, ठीक है. तो पेंडेमिक के टाइम पे क्योंकि नंबर ऑफ पेशेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो ऑफकोर्स certain problems we had to face, certain shortages were there in the country, but then we cannot deny the vested interest of private people in that. Agar oxygen cylinder ki kami thi to logon ne bhi wo cylinders leke aur unki black marketing kari, usko high rates pe becha. So we can't blame government for that, our planners for that. Our planners, they did a lot for the development of social infrastructure. Number of schools, number of colleges, number of universities have increased. Okay, number of school going children has increased. Literacy rate has increased. Average expectancy, yani average life of the people has increased. Death rate has decreased. All these are the indications of the development of infrastructure in India. Okay. ठीक है, यहाँ तक बेटे कोई डाउट? नाउ इन द फील्ड ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड बेटे, अगर हम 1951 से लेके 1990 तक की बात करें तो देयर हैज बीन अ कंसिडरेबल चेंज इन द वॉल्यूम ऑफ फॉरेन ट्रेड, इन द वैल्यू ऑफ फॉरेन ट्रेड
and even in the composition of foreign trade. You know that prior to planning, India was an exporter of primary products and importer of finished goods. But 1950 to 1990, this period, it saw a gradual shift in this trend. Now India is exporting engineering goods. Not only primary goods, India is exporting engineering goods, yani ki machinery vagaira ka export kar rahi hai. So it is a sign of India being emerging as an industrial nation. ठीक है, और आज हमारा ट्रेड सिर्फ मिटेड डायरेक्शन की बात करें तो सिर्फ ब्रिटेन के साथ नहीं है, रादर ब्रिटेन के साथ हमारी रेशो बहुत कम है. वी हैव ट्रेड विद अदर यूरोपियन कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड, वी हैव ट्रेड विद द यूएस, वी हैव ट्रेड रिलेशंस विद ईरान, इराक, दैट इज साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड. ठीक है, सो this is our achievement in field of international trade, that we are no longer the exporter of primary product, we are exporting engineering goods, and we are along with that we are also exporting certain other important items to all the countries of the world. So there were certain dark spots also, that is there were certain failures of the planning as well. We failed to eradicate poverty. आज भी इंडिया में 29% लोग जो है वो बिलो पॉवर्टी लाइन रहते हैं, विच मींस दे आर अनेबल टू फुलफिल देयर बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ. सो अगेन दिस इज आवर फेलियर बेटे, अ बिग फेलियर दैट वी वर अनेबल टू इरेडिकेट पॉवर्टी. देन बेटे वी फेल टू कंट्रोल द हाई रेट ऑफ इन्फ्लेशन. यू नो व्हाट इज इन्फ्लेशन? It's a situation of consistent rise in the general price level. So, planning के period में ये एक objective था हमारा prices को control करना, जो कि हम achieve नहीं कर पाए. Throughout the planning period, rate of inflation has been rising. ठीक है? Then बेटे we also were unable to achieve the objective of full employment. अभी भी इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट का रेट जो है बहुत ही ज्यादा है. ठीक है, तो कोविड सिचुएशन के बाद तो अनएम्प्लॉयमेंट का रेट और ज्यादा बढ़ गया है. लॉकडाउन के करके इकोनॉमिक एक्टिविटी कम हुई, जिस करके पीपल हु वर एम्प्लॉयड अर्लियर दे वर रेंडर्ड अनएम्प्लॉयड. ठीक है, सो वी कांट से दैट इंडियन प्लानिंग हैज बीन सक्सेसफुल. We had certain achievements. अगर हमें critical evaluation आ जाए तो हमारे achievements और failures दोनों ही लिखे जाते हैं बेटे उसमें. ठीक है, so this was all about this chapter. इसमें हमने पढ़ा types of economic system, capitalist, socialist and mixed economy, इनके features, इनके merit, इनके demerits discuss किए. उसके बाद हमने planning का origin डेवलपमेंट स्टार्ट की, जिसमें हमने कुछ मेन नेम्स वी के आर वी राव, ठीक है, एम विश्वेश्वरया, दैट इज फादर ऑफ इंडियन प्लानिंग, ये नाम कुछ किए. और उसके बाद हमने कॉमन गोल्स ऑफ प्लानिंग एंड देन अचीवमेंट्स एंड फेलियर्स ऑफ प्लानिंग के बारे में डिस्कस किया. ठीक है बेटे, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं. ओके, वन मोर नेम विच comes across here, जो कि आपको पता होना चाहिए जब भी हम प्लानिंग का कंसेप्ट करते हैं, दैट इज पीसी महालोनोबिस, प्रकाश चंद्र महालोनोबिस. ही इज नोन एज आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग. लिख लो बेटे, जिस तरह से फादर ऑफ इंडियन प्लानिंग कहा जाता है एम विश्वेश्वरया को, उसी तरह से आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग कहा जाता है पीसी महालोनोबिस को. जो हमारा बेटा सेकंड फाइव ईयर प्लान था ना, दैट वाज बेस्ड ऑन महालोनोबिस मॉडल. ठीक है, सेकंड फाइव ईयर प्लान का जो मॉडल था दैट वाज प्रिपेयर्ड बाय पीसी महालोनोबिस. ठीक है, सेकंड फाइव ईयर प्लान में हमने उनका जो मॉडल था, इट वाज अबाउट द इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट.
towards building up domestic consumption sector. Okay, he was of the view that investment should take place in the industries in order to build up domestic consumption sector. So he also made significant contribution to the field of statistics in India. आपने ISI का नाम सुना होगा, इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट कैलकटा में इसका हेडक्वार्टर्स है बेटे. एक ये जर्नल पब्लिश होती है जिसका नाम है संख्या, हिंदी वर्ड है संख्या. ठीक है, सो दैट वॉज स्टार्टेड बाय हिम. यहाँ पर स्टैटिस्टिशियंस जो हैं वो अपने आइडियाज डिस्कस करते हैं. फोरम है, इम्पोर्टेंट फोरम है फॉर दी स्टैटिस्टिशियंस टू डिस्कस देयर आइडियाज.